योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि पतंजलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि। सभी मित्रों को ओम। आशा करता हूं आप सब लोग स्वस्थ होंगे। मित्रों, सर्दी ऋतु आ गया है, चारों तरफ ठंड बढ़ गई है। ऐसे में एक समस्या जो आम है, उस समस्या के ऊपर चर्चा करेंगे और उसके निवारण और उससे संबंधित मुद्रा के लिए आज खास प्रोग्राम बनाने जा रहा हूं। एक बार सबसे मैं आग्रह कर दूं, यदि आप लोग पहले जुड़े हैं मुझसे तो मेरे चैनल को कृपा करके सब्सक्राइब कर लें। यदि मेरा प्रोग्राम अच्छा लगे उसे लाइक कीजिएगा, और यदि यह मुद्रा, यदि यह कार्यक्रम आपको उपयोगी लगे, ऐसा लगे कि नहीं दूसरों को भी ये बात पहुंचनी चाहिए, दूसरों तक भी ये बात पहुंचनी चाहिए, तो कृपा करके इस वीडियो को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर जरूर कीजिएगा। मित्रों, सर्दियों में जिसको हम जुकाम बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में रनिंग नोज बोला जाता है ना। छोटे छोटे बच्चे आमतौर पे देखेंगे आप, सुन सुन करते रहते हैं, है ना, नाक से नोजी आता रहता है। ऐसे में एक मुद्रा है जिस मुद्रा का नाम है लिंग मुद्रा, है ना। इस मुद्रा को लगा करके हम अपने रनिंग नोज को, सर्दी, खांसी और जो कफ है उसे पहले तो धीरे धीरे थोड़ा कम, और बाद में अगर निरंतर इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं तो आप उस पे काफी हद तक नियंत्रण कर पाएंगे। उसके साथ साथ कुछ औषधि भी बताऊंगा। उस औषधि का प्रयोग, औषधि अर्थात जो घर में ही उपलब्ध है, जो घर के हमारे सहपाक रूम, किचन जिसको बोलते हैं, रसोई घर, उसमें उपलब्ध है, उसका प्रयोग करके और आप अपने सर्दी जुकाम या खांसी में आराम पा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस मुद्रा के बारे में बताता हूं। इस मुद्रा का नाम, जैसा कि मैंने आपको बताया, लिंग मुद्रा है ना। कई लोग इसको शिवलिंग मुद्रा भी कहते हैं। क्या करना है, सबसे पहले दोनों हाथ की उंगलियों को आपस में इस तरह से फंसाइए कि दाहिने हाथ, राइट हैंड का इंडेक्स फिंगर ऊपर होना चाहिए, ऐसे, है ना। और फिर इसको इंटरलॉक कर दीजिए ऐसा। अब बाएं हाथ के अंगूठे को सीधा खड़ा रखिए और दाहिने हाथ के इंडेक्स फिंगर और अंगूठे की सहायता से इस तरह कुछ कस के पकड़ लीजिए, ये देखिए, और इसे 2 मिनट प्रयास रहे कि अपने अंगूठे के टॉप पे, जो अंगूठे का ऊपरी भाग है, उस पे दृष्टि जमाए रखिए और अपने शरीर में गर्मी का, गर्माहट का अनुभव कीजिए, ठीक है ना। तो इसे आप 2-2 मिनट 3 बार लगाइए। अधिकतम, बड़े बुजुर्ग हैं, अधिकतम 5 मिनट तक इस मुद्रा को लगाया जा सकता है। जहां पे बहुत ठंड पड़ती है वहां पे 5 मिनट, आमतौर पे 2 से 2.5 मिनट। अगर आपको ऐसा लगता है कि जुकाम कुछ ज्यादा ही है तो 2-2 मिनट का अभ्यास आप दिन में 3-4 बार कर सकते हैं। वैसे हमेशा मैं बोलता हूं, जब भी आप नाश्ता करें, नाश्ता करने से 10-15 मिनट पहले 2 मिनट 3 मिनट के लिए लगा लीजिए ये मुद्रा। भोजन, दोपहर का भोजन है उससे 10 मिनट पहले, 15 मिनट पहले 2-3 मिनट के लिए लगा लीजिए, और शाम के भोजन से पहले 10-15 मिनट पहले 2-3 मिनट के लिए लगा लीजिए। इस तरह से अगर 3 बार इस मुद्रा को लगाते हैं तो आप देखेंगे पहले ही दिन से, और रनिंग नोज तो इमीडिएट, अभी आपकी नाक बह रही है अभी लगाइए, अभी आप आराम पाइए। फिर से एक बार देख लीजिए, दाहिने हाथ की पहली उंगली
राइट हैंड फर्स्ट फिंगर को ऊपर रखना है। इसके बाद सारी उंगलियों को ऐसे इंटरलॉक करके फंसा दीजिए। बाएं हाथ के अंगूठे को सीधा रखना है और दाहिने हाथ के अंगूठे और पहली उंगली के सहायता से अंगूठे को ऐसे थोड़ा कस करके दबा के पकड़ना है ना। और आप देखेंगे कि आपके शरीर की गर्मी धीरे धीरे बढ़ने लग जाएगी, नाक से निकलने वाला पानी रुक जाएगा और फिर 2-3 मिनट के बाद इस मुद्रा को धीरे से छोड़ दीजिए। इसके अलावा जो घरेलू उपाय हैं, खास तौर से रनिंग नोज में, एक बर्तन में लगभग आधा लीटर पानी उबालिए। जब उबलने लग जाए तो उसमें 1 से 2 चम्मच अजवाइन डाल दीजिए और सिर को टॉवेल वगैरह से ढक करके उस पानी का भाप लीजिए, स्टीम लीजिए। तो उससे भी आप देखेंगे 2 से 5 मिनट के अंदर ही आपका रनिंग नोज बंद हो जाता है। थोड़ा बहुत शरीर में दर्द है वो भी कम हो जाता है, थोड़ा बहुत बुखार है वो भी उससे कम हो जाता है। अगर आप ये अजवाइन वाला प्रयोग नहीं करना चाहते हैं तो दिव्य धारा पतंजलि आयुर्वेद की या दिव्य फार्मेसी कह लीजिए, उसकी एक रोल ऑन की शीशी आती है, उसका नाम है दिव्य धारा, है ना। मैं अभी आपको वो शीशी दिखा देता हूं। ये देखिए, ये दिव्य धारा की शीशी है। इस दिव्य धारा को, इसके ढक्कन को जब खोलेंगे ना तो इसके नीचे रोल ऑन का ये रहता है कॉर्क। इस कॉर्क को भी धीरे से हाथ से ऐसे रिमूव कर दीजिए, ऐसे निकल जाता है। और इसमें से 1-2 ड्रॉप बस पानी में डालिए और उस पानी का स्टीम लीजिए, है ना। पतंजलि की किसी भी दुकान पे मिल जाता है ना। इसकी कीमत शायद 45 रुपए है, 45 से 50 रुपए। और अगर आपको ज्यादा कोल्ड है, टॉन्सिल वगैरह में दर्द है, इसको डायरेक्ट लगा सकते हैं। हेडेक है तो यहाँ लगा सकते हैं, चोट लग गया है वहां लगा सकते हैं, उल्टी हो रही है 2 बूंद इसका पानी में डाल के पी लीजिए, उल्टी बंद हो जाएगी। बहुत सारी चीजों में लाभ करता है ये। इसको मैं तो हमेशा अपने पॉकेट में रखता हूं, आप अपने घर में जरूर रखिए। तो उसमें से उसका डॉट निकल जाता है, उस डॉट को निकाल करके उस पानी में 1-2 बूंद डाल दीजिए और फिर उस पानी का, गर्म पानी का स्टीम लीजिए। आप देखेंगे मिनटों में आपकी नाक बहनी बंद हो जाती है। सिर अगर भारी है या सिर दुख रहा होता है, नाक कान जाम हो गए हैं, कैविटी बढ़ गई है, साइनस बढ़ गया है, इन सारी चीजों में बहुत ही अद्भुत लाभ होता है। तो ये 2 में से एक उपाय कर सकते हैं, या तो अजवाइन के पानी से, और अजवाइन में थोड़ा कपूर, है ना, भीमसेनी कपूर अगर आप मिलाते हैं तो और अधिक लाभ होता है। और तीसरा है कि अगर खांसी है, बलगम बढ़ गया है, फ्लम आता है, तो उसके लिए काली मिर्च का प्रयोग एक बताता हूं, बहुत सुंदर प्रयोग है। काली मिर्च को दरदरा कूट लीजिए, क्रिस्टल बना लीजिए उसके, काली मिर्च के, और आग पर तवा रख करके तवे पे थोड़ा घी डालिए, थोड़ा सा पिंक रॉक सॉल्ट, हिमालयन सॉल्ट, सेंधा नमक, एक आधा चम्मच घी, आधा चम्मच सेंधा नमक और 1 चम्मच काली मिर्च का क्रिस्टल, मतलब कि दरदरा कूट करके उस पे रख दीजिए और उसको भूरा होने तक हल्का हल्का भून लीजिए, है ना। भूरा होने के बाद ठंडा करके किसी डब्बे में रख लीजिए। 4-5 दाने दिन में 3 बार उसको मुंह में रख के चूसिए। कैसी भी खांसी है उसमें तुरंत आराम मिलेगा। इन उपायों को करके आप जरूर मुझे अपने अनुभव को शेयर कीजिएगा, अपना अनुभव बताइएगा। फिर से एक बार, चैनल पे पहली बार हैं, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। प्रोग्राम अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, उपयोगी है तो शेयर जरूर कीजिएगा। सभी को ओम। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मां कश्चित् दुःख भाग् भवेत्।